एक प्यारा सा शांत कमरा था जहां सॉफ्ट रोशनी हर चीज को सुकून दे रही थी। सोफा पर एक फ्लफी सी बिल्ली आराम से बैठी थी, आंखें आधी बंद, जैसे दुनिया से बिल्कुल बेपरवाह। सामने माँ की गोद में एक छोटा सा बेबी बैठा था, बिल्कुल शांत, मासूम सी मुस्कान के साथ। बिल्ली ने धीरे से बेबी की तरफ देखा, जैसे सोच रही हो ये कौन सा नया मेहमान है। और फिर अचानक आची! बेबी ने हल्की सी छींक मार दी। बिल्ली एकदम से उछल पड़ी, उसकी आंखें खुल गई, कान सीधे खड़े हो गए, जैसे कह रही हो ये आवाज कहाँ से आ गई। फिर उसने इधर-उधर देखा, थोड़ा कंफ्यूज्ड, थोड़ा शॉक्ड, और तभी बेबी जोर से हंसने लगा। बिल्ली ने फिर से बेबी को देखा और जैसे समझ गई हो, ओह ये तुम थे। आखिर में बिल्ली वापस शांत होकर बैठ गई, लेकिन इस दफा बेबी पर पूरी नजर रखते हुए, क्योंकि कब अगली छींक कब आ जाए किसी को नहीं पता।